नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एग्जाम प्री यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर डीआरडीओ सेप्टेम 09 का रिजल्ट कब तक आ सकता है, इसकी यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों का रिजल्ट जो है ये अभी थोड़ा सा डिले हो रहा है। इसके साथ ही साथ सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है कि अब आपको इसके बाद क्या करना चाहिए। जैसे ही आपका टीयर 1 का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद में आप लोगों को टीयर 2 कराने की जो तैयारी है वो पूरी तरह से जोर शोर से चलने लगेंगी। तो चलिए बात कर लेते हैं सारा कुछ इसमें डिटेल में। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि आप लोगों का डीआरडीओ सेप्टेम का यहाँ पर रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले बात करें कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जनवरी तक आएगा। जी हाँ, बिल्कुल जनवरी तक आप लोगों का रिजल्ट आएगा। जनवरी के फर्स्ट वीक में आप मान के चलिए यहाँ पर रिजल्ट आएगा। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि आपका जो टेक्नीशियन ए है, ठीक है, जो आपका टेक्नीशियन ए है, इसके साथ में आप लोगों का एडमिन एंड अलाइड ए एंड ए पर पोस्ट पर भी आप लोगों का यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया गया था 17 से 23 नवंबर पर, जिसमें आप लोगों का टेक्नीशियन की यहाँ पर जो भर्तियाँ थी 351 थी और ये जो वेरियस पोस्ट पे जो आई थी इसमें 224 थी। ठीक है, तो इन दोनों का जो है एग्जाम्स कंडक्ट हो चुके हैं। आप लोगों का जो रिजल्ट है वो अभी रिलीज होना है और कब तक होगा तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जनवरी के फर्स्ट वीक में आप लोगों का ये रिजल्ट जो है घोषित कर दिया जाएगा। अभी आप लोगों को वीडियो को छोड़ना नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर अभी बात करने वाले हैं कि आपकी सिलेक्शन प्रोसेस कौन सी रहेगी, कैसे आप लोगों को इसमें अब नेक्स्ट जो आपका टीयर होने वाला है, टीयर 2 होने वाला है, उसमें आप लोगों का क्या कराया जाएगा। आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होना है आपका, ठीक है, यानी कि ट्रेड टेस्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सिलेक्शन प्रोसेस है। आप लोगों का टीयर फर्स्ट आप लोगों का कंडक्ट हो चुका है, जिसका रिजल्ट आना बाकी है, जिसमें आप लोगों का सीबीटी हुआ था। टीयर 2 होगा आपका ट्रेड टेस्ट, ठीक है, और उसके बाद में आप लोगों का कंडक्ट कराया जाएगा इंटरव्यू। ठीक है, इंटरव्यू के बाद में आप लोगों का तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर सो एंड सो ऑन आपका चलता रहेगा ज्वाइनिंग तक। ठीक है, तो हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस में आपका टीयर 2 में आपका ट्रेड टेस्ट में क्या क्या करवाया जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसके बारे में भी। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर सरकारी रिजल्ट का ये पेज खोल रखा है, जहाँ पे आप लोगों का यहाँ पर पूरा डीआरडीओ सेप्टेम ए एंड ए की भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी दी गई है। और आप लोगों का टीयर 2 में क्या करवाया जाएगा उसकी हम यहाँ पर बात करें तो आपका जो पोस्ट का यहाँ पर जो आपने भरा होगा स्टेनोग्राफर में, आपका अगर इंग्लिश टाइपिंग के लिए भरा होगा तो आप लोगों का इंग्लिश टाइपिंग करवाया जाएगा। ठीक है, ट्रेड 2 में, आई मीन टीयर 2 में। ठीक है, और उसमें इंग्लिश टाइपिंग अगर आपने ये पोस्ट अगर आपने डाली है तो आप लोगों का इसमें डिक्टेशन 80 वर्ड पर मिनट करना होगा 10 मिनट के अंडर। ठीक है, और आप लोग का ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पर अभी किया जाएगा 50 मिनट में इंग्लिश ऑन कंप्यूटर। यहीं पर अगर आपने हिंदी में अगर आपने किया होगा, यहाँ पर आप देख लीजिए एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट इन इंग्लिश टाइपिंग, तो इसके लिए आप लोगों का 35 वर्ड पर मिनट आप लोगों को यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा इंग्लिश में, अगर आपने इंग्लिश में भरा होगा। और हिंदी में अगर भरा होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का यहाँ पर हिंदी में भी आप लोगों को यहाँ पर करवाया जाएगा, अगर आपने चूज़ किया होगा फॉर्म फिलअप के टाइम पे हिंदी में टाइपिंग के लिए। ठीक है, तो आपको यहाँ पर हिंदी टाइपिंग कराई जाएगी 30 वर्ड पर मिनट। इसी तरह से आप नीचे भी आएंगे तो यहाँ पर स्टोर असिस्टेंट का भी यहाँ पर आप देख सकते हैं 35 वर्ड पर मिनट किया जाएगा, अगर आपने इंग्लिश चूज़ किया होगा। साथ ही साथ अगर आपने हिंदी के लिए टाइप किया है तो आप लोगों को यहाँ पर हिंदी में आपकी टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा। आप यहाँ पर नीचे भी देख सकते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट में वैसे यहाँ पर कोई भी टाइपिंग टेस्ट नहीं करवाई जाएगी। और यहाँ पर अगर नीचे आते हैं तो आप पूरे अपने हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपने पोस्ट यहाँ पर सेलेक्ट की थी, ये सारी पोस्ट यहाँ पर दे रखी हैं। ठीक है, फायरमैन की भी यहाँ पर दे रखी हैं, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं आराम से। दोस्तों, ये थी पूरी वीडियो जिसमें आप लोगों का सिलेक्शन प्रोसेस मैंने बताया और आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है इसके बारे में उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी मिल गई होगी। तो वीडियो अगर पसंद आई तो शेयर जरूर कर दो अपने फ्रेंड्स में और वीडियो को लाइक कर दो। चैनल नहीं किया है सब्सक्राइब